तो गाइस आज मैं बताऊंगा कि लेबर का हिसाब कैसे करते हैं, मतलब खाली बुराई कराते फ्री होने के बाद कैसे करते हैं। ये देखो, जूम करके दिखाता हूँ। तो गाइस देख सकते हो आप, ये हमारा लेबर का हिसाब हो रहा है, ट्रैक्टर वाले लेबर का। तो मैं जूम करके दिखाता हूँ। ये देखो 10-10 के 20-20 के इसके अंदर। ये देखो कैसे पत्ती बना रहा है। ये अपनी लेबर खड़ी है। ये देखो, ये एक दूसरे का हिसाब जोड़ रहे हैं, तेरे मेरे का। तो साथ में कोई गड़बड़ी नहीं है, इसलिए गिन रहे हैं वापस।